ये चालू है डस्टर के इंजेक्टर का काम। डस्टर 110 ये हमारे फिरोज भाई कर रहे हैं 369। ये अंदर ऑडी आई है, इसके इंजेक्टर का काम चल रहा है। ये 2.0 लोरा, ये BMW का हाई प्रेशर पंप है। ये अंदर तो वर्कशॉप में लगी ऑडी, इसका हाई प्रेशर पंप है। और एक हाई प्रेशर पंप है डबल प्लंजर वाला, इसमें है कुछ लोरा 2.0 का इंजेक्टर, कॉमन रेल। ये आया वेंटो का एक सेट।